करो, पकड़ो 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 पकड़ो। सारी सब्जियां तुमने अभी तोड़ी है खेत से? और ये लौकी है, और कौन सी सब्जी दूसरी? तरोई। और कौन सी है? और भी है अंदर, और भी कोई सब्जी है देखो। खुशू कौन सी तोड़ी है? एक ये है, और ये दूसरी भी ब्लू पर्पल पर्पल, ये भी तोड़ी है ब्रिंजल। अरे वाह, इतनी सारी सब्जियां तुमने तोड़ी है। तुम्हारी की भिंडी नहीं तोड़ी आपने? ये तो तरोई है, भिंडी थोड़ी ना है। मजा आ रहा है गार्डन में सब्जी तोड़ के। वाह जी वाह जी। ये तो बैगन है, इसको ब्रिंजल बोलते हैं ना। अरे रहने दो भाई, लेके चले ये भी दिखा दो। चलो आरू, आरू यहाँ ये कौन सी सब्जी लगी खेत में? देखो इधर आओ, इधर छोड़ो छोड़ो उसको। और लोबिया भी है इसमें, लेमन भी है। हाँ। लोबिया दिखाओ, देखो ये वाली, ये लोबिया है। लोबी लोबली है। हाँ। ये देखो सब्जी लगी, इधर आओ धीरे में से, इधर आओ। ये देखो लगी, दिखाओ, ये देखो सब्जी लगी ना, ये लगी है ना। हाँ, ये देखो लौकी भी लगी है, इतनी सारी सब्जी है। ओह, लोबिया का कौन सा खेत है? लोबिया कहाँ लगी? हाँ, ये सारी हेल्दी वेजिटेबल्स आप खाते हो? इसी से बॉडी बनती है। हाँ, ऐसे बड़े भी हो जाओगे, स्ट्रॉन्ग बॉय बन जाओगे। हाँ, लेमन कहाँ लिखा? लेमन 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 यहाँ है, ये लगा लेमन। ओ इतनी से तोड़ के नहीं लाना, तोड़ के नाना ने उसमें रखा। करेला भी है इसमें, करेला भी है। मम्मी, मामी के साथ खेलना अच्छा लगता है आरू? मामी का रूम भी अच्छा लगता है। मामी कितनी अच्छी लगती हैं? इतनी सारी अच्छी लगती है मामी। और नानी आपके लिए क्या लाई? हेल्दी फूड लाई हैं क्या? नानी आपके लिए हेल्दी फूड लाई हैं। दिखा, वाह हेल्दी फूड। सब लोग खाएंगे हेल्दी फूड। यम्मी यम्मी यम्मी। हेल्दी फूड। इसका पानी नहीं निकला था? पापा पिए? पानी निकला, पीछे पड़ जाता है पानी के। चलो जूस बनाओ तुम लोग। दोस्तों आप यहाँ से हटाओ। क्यों?
क्या कर रहे हैं आप लोग मामी के रूम में? और कितना नानी को प्यार करता है, खूब प्यार करता है, खूब। और बस आरू ये सब नहीं, वेद चला जाएगा, जल्दी जल्दी अच्छे से, जैसे हटो वेद। तुम भी कहीं बचता नहीं, कहीं रिमोट से गिरा। आरू आज मम्मा का कुछ है क्या, स्पेशल डे है क्या कोई वेद? क्या है? तुमने मम्मा को बर्थडे विश किया? मम्मा को बर्थडे गिफ्ट दिया? क्यों? रेस्टोरेंट में जाके दोगे? तुम कुछ लाए हो क्या? मामा के साथ गए थे मेरे लिए बर्थडे गिफ्ट अभी तुम? कार की डिक्की में छुपा के रखे हो, सरप्राइज हो गया। आरू आप क्या लाए हो? इधर देखो, मम्मा के लिए बर्थडे गिफ्ट क्या लाए हो आज? मैं इसके लिए ये तो बोला था ना, वही उसको भी लेके आया। तुम भी रेस्टोरेंट में दोगे आरू? अगर तुम लोग आज खूब पार्टी कर दो तो मम्मा के लिए वही सबसे अच्छा गिफ्ट होगा, ठीक है? तो आज तुम लोग खूब पार्टी करोगे, मम्मा को हैप्पी बर्थडे जाएगा वो, ठीक है? इस समय इन लोग का रूटीन अच्छा है, पार्टी अच्छे से करते हैं मामू। Yes. बट आज सुबह खर्च के कम ऑन। पहले तो इनको बोलते बड़े पापा पार्टी, बड़े मामा पट्टी। और ये है वेद, जो कितने 2 टाइम पट्टी करते हैं, 2 बार्स। आज मेरे बोलता मामा ने 2 बार पट्टी किया है। तो ये वेद सिंह और ये 2 बार पट्टी करते हैं और मंथली वंस करते हैं। तो मम्मा को ये बर्थडे गिफ्ट देंगे आज 2 टाइम्स पट्टी करके। और ये आर सिंह, ये भी 2 टाइम्स पट्टी करके मम्मा को गिफ्ट देंगे। अगला गिफ्ट दो मेरा, पार्टी करके गिफ्ट दो। ये रहा हैप्पी बर्थडे टू। ये मेरा गिफ्ट है, इसका मैं क्या करूं? खेलें? मैं बहुत अच्छे मैं बहुत अच्छे। वेद, सौरभ जोशी के पुराने ब्लॉग देखते हुए क्यों वेद? पुराना ही ब्लॉग देख रहे हो? सब अलर्ट मुड़ी थी, मेरा कैमरा खुला नहीं, सब अलर्ट मोड में आ गया। मामी को मम्मा नहीं कहती हमको, जिसमें मामी को मामी देना चाहता वो मामी को, ये बाकी नखरे दिखा रहे। डांस करके दिखाओ मामी को, एक बार डांस करके दिखा दो। चिप्स वाले कैसे डांस करते हैं? आज पूरे वीडियो हमारी बेइज्जती हो रही है। और खा लो, खिला दो मम्मी। कोई मम्मी हो देना शादी की रोटी ला कर दे, शादी की रोटी लगी रिकॉर्ड हो रहा है, वो आवाज़ भी डाल देते हैं हम। शादी की रोटी लगी है बहन को, ये कह रहे हैं ना हमारी बेइज्जती हो रही सब वीडियो बना के। मम्मी भी टिकटॉक पे कायदे बनवाती है, ऐसे कहते तुम्हारी वीडियो बनी क्यों? भैया खा भी लेंगी। अच्छा है तो बताओ, अच्छा लेकिन एक गिलास पानी को पिला देते हैं। लेकिन ये भाई का है ना आरू? भाई आ रहा है। कब रखने गए? इशारे से बुला रहा,
इशारे से बुला के चला गया। चलो चाय खत्म, चलो इशारे से। चलो बाहर खेलने के लिए हाइड एंड सीक खेलेगा। तुम भी खेलोगी? छिप जाओगी तुम तो किसी भी पेड़ के पीछे, ये तो छिप भी नहीं। लगता है और पार्टी में खूब डांस करेंगे। हाँ गिफ्ट लाए हो मेरे लिए? अगर गिफ्ट नहीं दे तो फिर मैं तुमको पार्टी में नहीं ले जाऊंगी। कैसे जादू से आ जाएगी? तुमने लिया ही नहीं है। बड़ी मामी को तैयार होने दे। हाँ मामी तो तुम्हारी तैयार हो रही हैं, रेडी हो रही हैं, लेकिन मामी दिखाए? मामी रूम में है, मामी कैसे दिखाए? अभी अभी आ जाएंगे मामी बाहर।